एग्जॉस्ट फैन है ये देखो, मोटर है ये। और देखो इसकी हालत देखिए क्या हो रही है, तेल डाल डाल के ग्रीस कर करके। और ये देखिए इसकी हालत, ये देखो पूरा ग्रीस तेल पूरी मोटर फैल गया अच्छी तरीके से देखो। और ये ऐसा नहीं है कस्टमर ने किया है खुद से, ये मिस्त्री ने किया है, कई बार ग्रीस कर रहा है बार बार। तो भाई ऐसे ग्रीस ना करें, पहले आप अच्छे से चेक करें उसमें खराबी क्या है। ये देखो ये काला पड़ रहा था रोटर, ये मैंने बिल्कुल सफा किया था, सफा कर दिया बिल्कुल अच्छी तरीके से। दूसरा नंबर ये वाली जो पीछे वाली जो बेरिंग है, ये देखो ये आपको दिख नहीं रही, ये खराब है, इसकी वजह से ये बार बार जाम हो रही है। आगे बेरिंग हमेशा एग्जॉस्ट में खराब नहीं होती, पीछे वाली पर लोड है रहता है और तब ये खराब होती है पीछे वाली। तो आपकी जब भी जाम हो, अगर एक बार अगर आपने ग्रीसिंग कर दिया और दोबारा अगर कोई मोटर अगर आ रही है तो उसमें भाई बेरिंग बदल दें बिना सोचे बिना समझे और इसको घिस दें अच्छी तरीके से, क्योंकि ये भी काला पड़ जाता है। तो इसको सफा करके इसको और तब बेरिंग डालना है आपको। देखो इसकी क्या हालत कर दी है, अब ये कुछ ही दिन की मेहमान है और ये खराब हो जाएगी। तो ऐसी गलती आपसे ना हो, इसके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो जानकारी अच्छी लगे, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक और